बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, बहन भाइयों, बुज़ुर्गों और मेरी कुकिंग फैमिली। कैसे दोस्तों, आज आप दोस्तों के लिए, बहन भाइयों के लिए, बुज़ुर्गों के लिए है पिंको बट ऑफिशियल आपके लिए लाया है चिकन मसाले वाला दही वाला मसाले वाला चिकन। हम किस तरह बनाएंगे वो आज मैं आप दोस्तों के साथ शेयर करूंगा। 1 केजी चिकन को आपने हाफ़ केजी दही के साथ मसाला लगा के आपने किस तरीके से रखना है और कैसे आपने इसको फ्राई करना है और क्या मज़ा आने वाला है, ये भी मैं आपको तरीका मुकम्मल बताऊँगा। ठीक है, यहाँ पर क्या करेंगे, 1 केजी चिकन अच्छे तरीके से आपने लेके धो लेना है। ठीक है, मैंने यहाँ तक दिखाओ नीचे तक। ठीक है, यहाँ पर चिकन अच्छे तरीके से धो लेंगे। फिर आपने दही हाफ़ केजी 1 प्याला ले लेना बड़ा। ठीक है, इसके बाद आपने क्या करना है, स्पाइसेस ये देखिए 1 टेबलस्पून सूखा धनिया पाउडर, 1 टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, 1 टेबलस्पून हल्दी, 1 टेबलस्पून नमक जायके के मुताबिक कम या ज़्यादा आप कर सकते हो, और 1/2 टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पिसी हुई। ठीक है, इन मसालों को आपने क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपने चिकन में क्या करना है, दही डालनी है। मानो चिकन को फोकस करो। ठीक है, और इसके बाद दही को दिखाएं। दही की 1 प्याली आपने मुकम्मल डाल देनी है। आप क्रीम भी डाल सकते हैं और दही भी डाल सकते हैं, और इसका जो मसाला बनेगा दोस्तों बहुत ही टेस्टी बनेगा। ठीक है, मैं आपको बताता हूँ। इसके बाद जो स्पाइसेस होंगे, ठीक है, ये सारे स्पाइसेस को हमने एक दफ़ा डाल देना। बिस्मिल्लाह करें, फिर स्पाइसेस को चिकन और दही में डाल दें। दही वाला चिकन इतना स्पेशल बनेगा कि बाहर का जो आप बारबेक्यू या मसाले वाला गोश्त खाते हैं आप भूल जाएंगे। बच्चों को बड़ों को आप एक दफ़ा घर पर बना के दें। और मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, इसको आपने क्या करना है, मसाला लगा के रात के टाइम रख देना है, और रखने के बाद आपने इसको जब घी में या ऑयल में फ्राई करना है ना, तो फिर देखिए कितने मज़े आने वाले हैं। सारा मसाला डाल देंगे क्योंकि स्पाइसेस बहुत अच्छे हैं और बहुत ही चटपटा मसालेदार हमारा दही वाला चिकन तैयार होगा। ठीक है, यहाँ पर दोस्तों अब क्या करेंगे, अब हाथ की मदद से हम इसको मिक्स कर लेंगे। ये देखें, बिस्मिल्लाह करें, बिस्मिल्लाह। और बहुत ही आला, बहुत ही मज़ेदार खुशबू आएगी दही वाले चिकन की। ये चिकन दोस्तों अक्सर हम घर में बना के रख देते हैं। इसमें ये होता है कि जब मसाला लगा के आप रखते हैं, जितना आपको चाहिए आप उतना निकालें और इसको फ्राई कर लें। तो ये तरीका है वो तरीका जो जैसे रेस्टोरेंट पे चले जाएं, बारबेक्यू वाले के पास चले जाएं तो वो यही तरीका इस्तेमाल करते हैं। इसमें अगर आप सिरका वगैरह या लेमन, 1 लेमन डालना चाहें तो आप डाल सकते हैं। इसको आपने अच्छे तरीके से क्या करना है, मिक्स करके, ये देखिए यहाँ पर मैंने मिक्स कर दिया है अच्छे तरीके से चिकन को। ये देखिए कैसा मसाला लगा है, बहुत ही कमाल। अब आपने इसको रात को लगाना है, रात को लगा के रख देना है। ठीक है दोस्तों, या आप 1 घंटा 2 घंटे इसको लगा दें। मानो थोड़ा पीछे करो, 1 घंटे के 2 घंटा लगा दें। ठीक है, तो इसको आप फ्राई भी कर सकते हैं, और ऐसा चिकन लजीज बनेगा दही वाला कि आपके मुंह से मैं कहता हूँ कभी उतरेगा ही नहीं। आपका दिल करेगा, बच्चे भी बड़े आपको ऐसे कहेंगे कि आप बार बार हमें ये बना के दें। तो आई होप कि अगर आज का ये तरीका आप बहन भाइयों को, बुज़ुर्गों को, मेरे भांजों को, भतीजों को और मेरी कुकिंग फैमिली को पसंद आया हो, तो इस दौरान अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर आप एक दफ़ा सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो, और मुझे बताओ कि आज का दही वाला चिकन मसाले वाला आप दोस्तों को कैसा लगा। ठीक है, इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, किसी ख़ास रेसिपी में। अपना ज़्यादा से ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अभी मैं मसाला लगा के रख दूँगा, लेकिन यह है कि मैंने इसको अभी जब फ्राई करना है वो भी मैं टाइम आपको ये वीडियो साथ शेयर करूँगा, फिर बताऊँगा कि कैसा लगा। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। तो जी दोस्तों, यहाँ पर ये देखें चिकन जो हमने मसाला लगा के रखा था दही वाला, वो अल्हम्दुलिल्लाह अब तैयार है। ये यहाँ पर समझ लें कि हमने 2 दिन इसको मसाला लगा के रखा था और बहुत ही अच्छा इसको मसाला भी लग गया हुआ है। अभी अगर मैं दिखाऊं तो यहाँ पर ये देखें, चिकन लेग भी देखें और अल्हम्दुलिल्लाह बाकी चिकन भी देखें, बहुत अच्छा मसाला इसको लगा हुआ है। तो अभी हम इसको जो प्रोसीजर होगा दोस्तों, इसको चिकन फ्राई का वो हम करेंगे दही वाले चिकन को। तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर मैंने घी, ये देखें, कढ़ाई में डालकर गरम करना जो कर दिया है। ठीक है, अब 1 बाय 1 करेंगे, इसमें डालते जाएंगे चिकन, और अब हम फ्राई भी करेंगे। यहाँ पर हमारा जो चिकन था दही वाला मसाले वाला, ये बहुत ही टेस्टी तैयार हो गया है। यहाँ पर आपने क्या करना है, 1 बाय 1 करके किसी चम्मच के साथ पीसीस को आपने डालते रहना है। ठीक है दोस्तों, और जब कभी आपके घर
कोई दावत हो, कोई ऐसा इनविटेशन हो जहाँ पर समझ के आप कहीं गए हुए हैं, तो वहाँ पे ये चिकन को आपने ट्राई ज़रूर करना है, फिर आपको मज़ा भी बहुत आएगा। ये देखें दोस्तों, चिकन को फुल मसाला लगा हुआ है। जैसे आप बारबेक्यू वगैरह भी करते हैं ना, तो दोस्तों ये वैसा बनेगा, बहुत अच्छा फ्राई होता है। कैसा तैयार हुआ है देखें। चिकन को ऐसे मसाला लगा हुआ है कि जैसे कि आसानी से फ्राई होगा और बहुत ही जूसी बनेगा चिकन। यहाँ पर दोस्तों चिकन देखिए कितना कमाल का हमारा कलर तैयार हो रहा है, कितना जूसी तैयार हो रहा है। ये देखें, पहले वन साइड को करेंगे, फिर दूसरी साइड को करेंगे, और इसी तरह प्रोसीजर जो होगा हमारा, एक तरफ पहले करके ब्राउन, फिर इसकी साइडों को चेंज करेंगे। बहुत ही मज़ेदार तैयार होगा। ये देखें, तो आज की अगर रेसिपी पसंद आए तो दोस्तों इसको ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड एंड फैमिली ग्रुप में आपने शेयर भी करना है। तो जी दोस्तों, यहाँ पर जो जो पीस तैयार हो रहे हैं, अब क्या करेंगे, हम इनको निकालेंगे। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर वन बाय वन करके हम क्या करेंगे, प्लेट में सर्व करेंगे, डालते जाएंगे। बिस्मिल्लाह करें। और कढ़ाई में देखें दोस्तों, पहले कढ़ाई में देखिए कितना कमाल का हमारा चिकन तैयार हुआ है। आपने लाइटली ब्राउन करना है दोस्तों, फिर चिकन बहुत ही मज़े का तैयार होगा। ये देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पर थोड़ा सा पीछे करके दिखाएं ऐसे। तो चलिए दोस्तों, बाकी का जो चिकन है वो भी हम तैयार करते हैं। तो चलिए दोस्तों, ये जो बाकी का चिकन है ये भी वन बाय वन करके हम घी में डाल देंगे। फ्लेम को आपने हाई रखना है, लो नहीं करना। लो करेंगे फिर चिकन आधा कच्चा पकेगा और आधा मीडियम लो रखा हुआ है, फुल हाई नहीं किया हुआ मैंने। ये देखें, तो आई होप कि अगर आज की ये रेसिपी पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स एंड फैमिली ग्रुप में शेयर भी करना है। यहाँ पर देखें दोस्तों, कितना प्यारा हमारे चिकन के पीसेस को दही का मसाला लगा हुआ है। ओनली दही और बाकी घर के मसाले डाले हैं मैंने। ये देखें कितना कमाल का कलर आएगा। ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसी तरीके से हम बाकी के सारे जो पीसेस होंगे ये भी फ्राई कर लेंगे। और दोस्तों एक और चीज़ बताऊँ, ये जो मसाला होगा ना, मसाले को आपने ज़ाया नहीं करना, ठीक है, जो ये वाला बोल में है, ठीक है। इसमें भी आप कोई भी चीज़ डाल के ना, चिकन हो या फ्राइज़ हो, आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों एक अच्छा सा कलर आता है, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, इतना जूसी, इतना मज़ेदार चिकन बना है ना यार, मज़ा ही आ जाएगा। आप बारबेक्यू करना हो तो बारबेक्यू को भूल जाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह जब ये एक दफ़ा आप खा लेंगे, ठीक है। तो चलिए फिर यहाँ पर जो बाकी का चिकन है वो मैं तैयार करता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। कढ़ाई में देखिए यार कितना कमाल का चिकन हमारा फ्राई हो रहा है। ये दोस्तों मेरा एक सीक्रेट तरीका है जो मैंने आप दोस्तों के साथ शेयर किया है, दही वाला चिकन। दही वाले चिकन को काफ़ी तरीके से तैयार किया जाता है, लेकिन जब आप घर में इसको फ्राई करेंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह सब रेसिपीज़ को आप भूल जाएंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह पिंकू बट ऑफिशियल ने आज आपके साथ जो रेसिपी शेयर की है ना, ये बहुत ही टेस्टी है। यहाँ पर देखें, वन साइड तैयार होती जाएगी, दूसरी साइड को तैयार करेंगे। आप भला क्या किया करें, मेरी बात सुने, जितना भी चिकन हो आप उसको दही और मसाला लगा के रख दिया करें फ्रिज में, और जब आपका दिल करे आप जितने पीसेस तैयार करना चाहते हैं उनको फ्राई कर लिया करें, ठीक है दोस्तों। को डिश आउट करें।
तो चलिए दोस्तों, अब बाकी के जो पीसेस हैं हमारे जो तैयार हो गए हैं, ये भी बिस्मिल्लाह करके हम तैयार हुए हुए यार। ओए होए दोस्तों, मज़ेदार लुक है, बहुत ही टेस्टी लुक है। ये देखें, बिस्मिल्लाह यार, मुंह में पानी आ रहा है। तो मैं यही कहूँगा कि जल्दी जल्दी से तैयार हों और खाने के लिए हम रेडी हो जाएं। तो ये देखें दोस्तों, मानो इधर दिखाएं, पीसेस दिखाएं कैसे लग रहे हैं। आप ज़रा थोड़ा सा पीछे हटेंगे, पीछे ऐसे। ये देखें दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह आपने आज फ़ैसला करना है कि पिंको बर्ड ऑफिशियल ने आज तरीका कैसा तैयार करके आप दोस्तों के साथ शेयर किया है। अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ ग्रुप में शेयर करें कि कोई दोस्त, कोई बहन भाई, कोई बुज़ुर्ग रह ना जाए और मेरी कुकिंग फैमिली रह ना जाए। तो चलिए फिर बाकी के पीस तैयार करके ना सारे, फिर मैं आपको मिलता हूँ। चलिए दोस्तों, ये लास्ट पीस हैं, ये भी हम बिस्मिल्लाह करके यार फ्राई करें। ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये फाइनल पीस हैं। फाइनल पीसों को तैयार करके ना बस हम अल्हम्दुलिल्लाह खाने के लिए रेडी हैं। यहाँ पर देखें, मानो इस तरफ आओ, इस तरफ इधर से यार, यहाँ पे ये देखें दोस्तों, इस पीस को भी तैयार करेंगे। ये पीस हाथ में नहीं आ रहा था। तो जी दोस्तों, गुड आइडिया जो आपके पिंको बर्ड ने आज आप दोस्तों से शेयर किया है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ बहुत ही आपको पसंद आया होगा। ठीक है, तो ये फ़ाइनल था। इसको भी मैं फ्राई करके फिर मैं फाइनली आपको दिखाता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर दोस्तों इसका जो मसाला भी है ना, ये मसाला ऐसा होगा कि आप इसको मसाले को साइड पे निकाल के किसी भी रेसिपी में डाल लें तो मैं कहता हूँ इसका टेस्ट और ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर इसकी फ़ाइनल लुक मैं अभी आपको दिखाता हूँ, फिर फाइनल करते हैं डिश को। आज का दही वाला चिकन मसाले वाला बहुत ही टेस्टी लग रहा है और बहुत ही खाने के लिए देखें हम खा रहे हैं माशाल्लाह बीच बीच में से, लेकिन बहुत ही मज़ा आ रहा है। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर हमारा फाइनली जितना चिकन था माशाल्लाह दही वाला चिकन, मसाले वाला चिकन तैयार है, रेडी है। अब बिस्मिल्लाह करेंगे तो दोस्तों इसको फाइनल जो है हम अपनी प्लेट में डाल देंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर ये भी चिकन मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें दोस्तों, बहुत ही टेस्टी लुक है, बहुत ही मज़ेदार बना है। तो जी दोस्तों, यहाँ पर हमारा जो दही वाला चिकन था इसकी फाइनली लुक बहुत ही कमाल की निकल आई है। यहाँ पर मैं आपको इसकी फाइनल लुक दिखाता हूँ और कितना टेस्टी और कितना जूसी हमारा चिकन तैयार हुआ है। यहाँ पर ये देखें, और इसको चिकन को आप हाथ से भी अच्छे तरीके से तोड़ सकते हैं। और ये देखें दोस्तों, ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह, ये देखें दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह। तो अगर आज की ये रेसिपी आप दोस्तों को अच्छी लगे ना तो एक दफ़ा ट्राई करके आपने मुझे एक कमेंट करना है कि भाई साहब चिकन तो आपने बहुत ही टेस्टी बनाया। अब ये देखें, अगर जब भी आपके घर दावत हो तो इसको एक दफ़ा आप ट्राई करें, इंशाल्लाह इसको आप बार बार बनाना शुरू कर देंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज की रेसिपी उम्मीद करता हूँ पसंद आई हो तो प्यारा सा लाइक करें, कमेंट करें और फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, जाते जाते अल्लाह हाफिज़। तो जी अल्लाह हाफिज़।